নিজের স্ত্রীর নামে প্রতিবার অন্বেষণ করবেন সাংসদ কীর্তি আজাদ দুর্গাপুর ক্রিকেট ক্লাবে দাঁড়িয়ে এই কথায় জানালেন তিনি তিনি এখানে হিরে খুঁজতে এসেছেন একজন বাঁহাতি বোলারের সন্ধানও পেয়েছেন যার বোলিং কিং কিংবদন্তি বিসেন সিং বেদীর মতন জানালেন উনিশশো তিরাশি বিশ্বজয়ী টিমের অন্যতম সদস্য कल एक लेग स्पिनर बहुत अच्छा जो प्रतिभा है बच्चों में जो टैलेंट है यहाँ पे हमने स्पिनर्स देखा लेग स्पिनर राइट ऑफ स्पिनर राइट आर्म लेग स्पिनर लेफ्ट आर्म स्पिनर बहुत अच्छा था विकेट थोड़ा माली नहीं आ पाया उनका शरीर खराब है जो ग्राउंडसमैन है इसे दो तीन दिन से पानी नहीं हो पाया है अब आ गया है पानी वानी डलेगा अच्छा होगा तो इसमें बाउंस भी आएगा तो हम सीमर सबको भी देखेगा कैसा है लेकिन सॉइल बहुत अच्छा है नीचे तक क्रैक जा रहा है इसका मतलब नीचे तक सॉइल इसका बहुत अच्छा है लेकिन अब बच्चे लोग को देखा यहाँ पर बहुत जो कहा जाता है क्रिकेट का कल्चर है स्पोर्ट्स का कल्चर है वो दिल्ली में क्रिकेट का कल्चर डीडीसी में नहीं दिखाई देता है जहाँ बशंत सिंह वेदी जी हम लोग को ले जाके रानजी ट्रॉफी चैंपियंस बनाया मेरे अंत तक में जब हम कैप्टन था तो हम रानझी ट्रॉफी जीता था वहाँ कल्चर नहीं है लेकिन यहाँ के क्लब क्लब में कल्चर है खास करके हम आज आए यहाँ पर हमको अच्छा लगा आज मेरा दूसरा दिन था तो आगे बच्चे सबके लिए क्या करना है कैसे करना है वो हम सोचेंगे लेकिन रेगुलरली इन लोगों के साथ हम प्रैक्टिस करेंगे एक दुर्गापुर क्रिकेट क्लब का तो वैसे ही हम आभारी है कि मेरे वाइफ के नाम से एक कप हुआ था अंडर फिफ्टीन का इन लोगों ने किया था हम चाहते हैं कि अपने वाइफ के नाम से पूनम प्रतिभा की तलाश इन सर्च ऑफ टैलेंट उसमें बच्चा सबको बुलाएंगे अंडर 19 तक का लेंगे हम लोग बच्चा 19 साल उन्नीस साल तक का बच्चा एक टूर्नामेंट कराएंगे हर एक वार्ड में से एक टीम लेंगे और जो गांव का इलाका है उसमें से भी लेंगे पंचायत के इलाका से भी लेंगे और फिर तीस पैंतीस लोग लोकल लोग ही रहेंगे जो तीस पैंतीस बच्चा को लेंगे कोलकाता ट्रेनिंग के लिए भेजेंगे या दिल्ली गर्मी का जो ग्रीष्मकालीन अवकाश होता है समर हॉलीडे उस पर भेजेंगे तो मैम को बहुत अच्छा लगा यहाँ का बच्चा सबका हम कराएंगे उसके बाद वहाँ वर्धमान में भी टूर्नामेंट करा के दोनों टीम का जो टॉप टीम होगा उसका एक एनुअल हम कप रखेगा মঙ্গলবার দুর্গাপুর এজনের ক্রিকেট ক্লাবের ছেলেমেয়েদের সাথে ক্রিকেট খেলেন বর্ধমান দুর্গাপুরের সাংসদ কীর্তি আজাদ এদিন তিনি ক্লাবের ছেলে ক্রিকেটের প্রশিক্ষণ দিলেন এবং আগামী দিনে বর্ধমান দুর্গাপুরের সমস্ত ক্লাবের অনূর্ধ্ব উনিশ একটি জেলাভিত্তিক প্রতিযোগিতা করার কথা ঘোষণা করলেন যেখানে শুধু শহর নয় পঞ্চায়েত এলাকা থেকেও খেলোয়াড় বেছে নেওয়ার কথা জানালেন সাংসদ সনাতন গড়ায় নাইনটি নিউজ বাংলা দুর্গাপুর আপনারা দেখছেন নাইনটি নাইন নিউজ বাংলা বদলাবো আমরা